दोस्तों एक दिन ये छोटा बच्चा टीवी में मूवी देख रहा होता है। फिर इस बच्चे की नजर एक कचरे के डिब्बे पर पड़ती है जिसमें एक रकूल खाने के लिए कुछ ढूंढ रहा होता है। वो बच्चा उस रकूल को कचरा फैलाते देख बहुत ही गुस्सा हो जाता है और फिर वो रकूल के पास जाने लगता है, लेकिन तभी सामने कांच आ जाता है। फिर वो बच्चा कांच को अपनी पावर से पार कर लेता है और उस रकूल के पास जाकर उसके हाथ से हड्डी छीनकर दोबारा कचरे में फेंक देता है। ये देखकर वो रकूल गुस्सा हो जाता है और फिर इन दोनों में जबरदस्त लड़ाई होने लगती है। फिर तभी वो बच्चा रकूल को लात मारकर एक फोल्डिंग में फंसा देता है। फिर वो जादुई बच्चा आग के गोले में बदल कर उसे मारने वाला होता है, लेकिन किस्मत से वो रकूल किसी तरह बच जाता है और फिर वो रकूल उस बच्चे पर धुआं छोड़ देता है जिससे उस बच्चे की आग बुझ जाती है। लेकिन अब उस बच्चे की आग से खतरनाक लेजर निकलने लगती है और वो उस लेजर से रकूल को मारने लगता है, जिससे रकूल भी गुस्सा हो जाता है और उस बच्चे को मारने लगता है। अब फिर से ये दोनों लड़ने लगते हैं। फिर तभी बच्चे के पापा वहाँ पर आ जाते हैं और अपने बच्चे को उठा लेते हैं, लेकिन वो बच्चा हार नहीं मानता और वो अपने जैसे क्लोन बनाकर उस रकूल को मारने लगता है, जिसके बाद वो रकूल वहाँ से भाग जाता है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर